मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ वनीला केक। वनीला केक बनाने के लिए सामान लिए हैं 1 कटोरी मैदा, आधा कटोरी पीसी हुई शक्कर, वनीला एसेंस, फूड कलर, 2 टेबल स्पून बटर, बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा, हाफ ऑयल लिए हैं, रिफाइंड तेल और मिल्क मेड। सबसे पहले ग्रीस केक लेते हैं और इसे साइड में रख लेते हैं। सबसे पहले मैदा छान लेंगे। इसमें बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा डाल कर छान लेंगे इसे। सबसे पहले इसमें तेल डालेंगे, फिर मिल्क मेड, अब इसे अच्छे से फेंट लेते हैं। अब इसमें बटर डाल लेते हैं। इसे ही फेंट लेते हैं। बटर फेंट लिए हैं। अब इसमें पीसी हुई शक्कर डालेंगे। इसे भी फेंट लेंगे। शक्कर फेंट लिए हैं। अब इसमें एसेंस डालेंगे 8-10 बूंद। अब इसमें फूड कलर डालेंगे। अब धीरे करके मैदा डालेंगे। मैदा थोड़ा थोड़ा ही डालेंगे, ऐसे भी फेंटेंगे। अब फिर से मैदा डालेंगे, फिर इसे फेंटेंगे। मैदा फेंट लिए हैं। बैटर तैयार हो चुका है। केक हम कुकर में बनाएंगे और केक बनाने के लिए 1 कटोरी इसमें नमक बिछा के रखे हैं। अब इसे 5 मिनट के लिए प्री हीट रखेंगे गैस में। इस तरह स्टैंड रखेंगे इसमें। पाँच मिनट के लिए कुकर को प्री हीट में रखेंगे और सीटी नहीं लगाना है इसमें। और इसमें का रिंग भी निकाले हैं। केक में ग्रीस लगा लिए हैं। अब इसमें मैदा छिड़केंगे। अब इसमें पेपर लगा लेते हैं। अब केक बैटर केक टिन में डालेंगे। इस तरह टेप कर लेंगे बैटर को। 5 मिनट हो गया है। कुकर ये हो गया है प्री हीट। अब इसे बैटर को इसमें डालेंगे, ढक्कन लगा लेंगे इससे से। 30 मिनट तक केक बनने देंगे और एकदम सीम आंच में रखेंगे। 30 मिनट हो गए हैं। अब इसे खोल कर देख लेते हैं। अब वनीला केक बन चुका है। अब इस तरह दबा के देखते हैं। अगर ये फिर से वापस आ गया माने केक बन चुका है। अब इसे काट लेते हैं।